माय चैनल। मैं गायत्री मंडलकर गायत्री की दुनिया में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने वाले कूपा फ्राई। तो आज मैं आपको बताने वाली कूपा फ्राई की रेसिपी, जिसको आप टूना फिश भी बोल सकते हो। ये एक सी फूड है। तो चलिए, आज मेरा ये फर्स्ट वीडियो है जो कि नॉनवेज फूड पर होने वाला है। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। कूपा फिश फ्राई करने के लिए हमें चाहिए 2 टेबलस्पून हल्दी, 2 टेबलस्पून मिर्ची पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, गेहूं का आटा, यहाँ पर आप चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, और हमें चाहिए रवा। तो कूपा फिश को फ्राई करने से पहले हम कूपा फिश को अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद हमें उसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लेना है। नमक हमें 2 टेबलस्पून हमने डाला था। फिर उसके बाद हम डालेंगे 2 टेबलस्पून हल्दी, 2 टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर। फिर हम उसमें डालेंगे लाल तिखट। लाल तिखट ऑप्शनल है, अगर आपको चाहिए तो आप डाल सकते, नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। हमने इमली का पानी लिया है, यहाँ पर हमने इमली भिगा कर रख लिया था, उसका पानी हमें ये फिश में डालना है। थोड़ा सा खट्टा स्वाद आने के लिए हमें फिश में इमली का पानी डाल लेना है। आप चाहिए तो आप लेमन जूस भी इसमें डाल सकते हो। फिर हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना। हमने जो भी मसाला इसमें डाले थे वो अच्छे तरीके से सारे फिश को अच्छे चारों ओर से लगना चाहिए। तो हम इसे पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अभी यहाँ पर हम ले रहे गेहूं का आटा। गेहूं के आटे के जगह पे आप चावल का आटा भी ले सकते हो। तो हमने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है। तो हमें एक एक करके फिश को गेहूं के आटे में मिला लेना है। तो इस तरह से हमें चारों ओर से गेहूं का आटा लगा लेना है। हमने फिश को चारों तरफ से गेहूं का आटा लगा लिया है। तो अभी हम एक एक करके इसमें रवा लगा लेंगे। हमने गैस पर पैन रख लिया है। तो अभी हम इस पे तेल डाल लेंगे। पैन हमें मीडियम फ्लेम पर रखना है, हमें हाई भी नहीं करना है, लो भी नहीं करना है। तो हमें मीडियम फ्लेम पर ही फिश को फ्राई करना है। तो हमने पर पैन पर तेल ले लिया है। अभी एक एक करके हम फिश पे रवा लगा लेंगे। रवा लगाने के बाद हम उसे फ्राई कर देंगे। तो 5 मिनट के लिए हमें गैस पर ही फिश को रखना है। 5 मिनट के बाद हम इसे टर्न कर लेंगे और उसके दूसरे साइड पर फ्राई कर लेंगे। तो इसी तरह से हमें सारी फिश को गैस पर रख लेना है। तो 5 मिनट के बाद हम इसे टर्न कर लेंगे। आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से हमारी फिश फ्राई हो रही है। तो इसी तरह से हमें 5 मिनट के लिए गैस पर ही इसे रखना है। और ध्यान दीजिए, मीडियम फ्लेम पर ही हमें गैस चालू रखना है, हाई पे नहीं जाना है। लो पे रखोगे तो बहुत समय लगेगा, इसलिए हमें मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। हाई पे रखोगे तो फिश जल जाएगी, तो इसका खास ध्यान रखिएगा। तो 5 मिनट हो गया है। अभी हम इसे टर्न कर लेंगे। एक एक फिश को अभी हम अच्छी तरीके से टर्न कर लेंगे और इसे इसके दूसरे साइड भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। इसके दूसरे साइड को फ्राई होने के लिए भी 4-5 मिनट लग जाएंगे। तो इस तरह से आपको टर्न करते रहना है। एक बार आप टर्न कर देंगे, आपका फर्स्ट साइड
फ्राई हो गया है अच्छी तरीके से। आप सेकंड साइड भी 5 मिनट के बाद टर्न कर लेना, तो फिर आपकी फिश रेडी हो जाएगी। तो अभी हमें इसे 5 मिनट और रखना है गैस पर, फिर हमारी फिश फ्राई होके रेडी हो जाएगी। आप इसे गर्मा गर्म लंच में खा सकते हैं या फिर डिनर में भी खा सकते हैं। तो इसे आप अच्छी तरीके से गर्मा गर्म सर्व कर लीजिएगा। इसे बनाने के लिए ज़्यादा समय भी नहीं लगता और ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं लगती है। जो भी इंग्रेडिएंट्स है वो आपके घर पे रहता ही है। अगर आपके घर में इमली नहीं होती होगी तो इमली के जगह पे आप लेमन जूस भी यूज़ कर सकते हो। अभी थोड़ी देर में हम इसे टर्न कर लेंगे तो हमारी फिश रेडी हो जाएगी। हम इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा और आप भी इस फिश की रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप देख सकते हैं हमारी गर्मा गर्म कुपा फिश कैसे अच्छी लग रही है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सामने एक बेल आइकन आएगा उसे प्रेस कीजिएगा तो मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो ये एक इजी रेसिपी थी, तो अगर आपको ये पसंद आई होगी तो आप भी ज़रूर इसे बनाइएगा। ये रेसिपी कुछ ही मिनटों में बन जाती है, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा, आपके घर पे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा।